कॉन्फ़िगरेशन करा बिल्कुल हो जाएगा, बताइए। वीडियो एडिटिंग का पर्पस है हमारा, वीडियो एडिटिंग का पर्पज है आपका, VFX और इन सब पे काम है। ठीक है, हो जाएगा भाई। और बजट फ्रेंडली चाहिए, बजट फ्रेंडली चाहिए आपको। ओके, प्रोसेसर कौन सा लेंगे भाई आप? अपडेटेड जो भी लेटेस्ट वीडियो एडिटिंग में चल रहा हो। बजट फ्रेंडली जाएंगे ज्यादा अगर, तो आपको i5 मैं रेकमेंड करूंगा। बट आपको अगर बजट हमारा 2-2.5 तक के बजट है। अच्छा, 2 से 2.5 लाख के आसपास का है आपका, तो i9 लीजिए, बेस्ट रहेगा भाई आपके लिए वो उसमें। ओके, आपका ये कॉन्फ़िगरेशन पूरा जो है आ जाएगा। इसमें ये प्रोसेसर रहेगा आपका Z790 मदरबोर्ड रहेगा, 32 GB ऑफ रैम रहेगी, RTX 4070 सुपर रहेगा, 12 GB का जो है, ट्रिपल फैन OC वेरिएंट आपको मिलेगा, 1 TB NVMe Gen 4 ORS की तरफ से आएगी विद हीट सिंक जो आता है, एंड 750 वाट पावर सप्लाई प्लस आपका 2 TB हार्ड डिस्क रहेगा आपका। इसमें 360 mm AIO लगाएंगे, और मॉनिटर एक हम 4K आपको दे रहे हैं, इसमें IPS टेक्नोलॉजी के साथ आता है। कलर ग्रेडिंग, कलर एकदम बेहतरीन आपको कलर्स मिलेंगे। 4K 32 इंचेस का होगा LG की तरफ से। उसमें 3 इयर्स की ऑन साइड वारंटी मिलती है आपको। कितनी देर में सर कॉन्फ़िगर हो जाएगी? ये आपका मैक्सिमम 1.5 घंटा आपका कंप्लीट हो जाएगा। करवा दीजिए। तो अनुभव भाई, आपका कैसा अनुभव रहा है यहाँ पे? बिल्कुल भाई जी, आपकी सेवा से बिल्कुल बहुत अच्छी चीजें हमें मिली है। पूरी मार्केट हमने एक्सप्लोर करने के बाद सबसे पूछा कि ऐसी रिक्वायरमेंट हमारी थी जो कौन पूरा करेगा, तो यूनिवर्सल का नाम हमको पता चला जी। और जैसा हमने सुना था बाहर इस मार्केट में जी, बिल्कुल आने के बाद सेम एक्सपीरियंस, सेम सब कुछ वैसा ही रहा, और काफी अच्छे डिस्काउंट आपसे मिले। बस एक्सपेक्टेशन ये है कि आप सर्विसेज में भी हमको ऐसे ही ध्यान रखें। बिल्कुल बिल्कुल, आफ्टर सेल सर्विस में भी हम लोग पूरा सपोर्ट रहता है सभी कस्टमर्स के लिए, कि कुछ भी इशू हो आप हमको व्हाट्सएप पे या कॉल पे कनेक्ट कर सकते हैं। प्रॉपर हम लोग आपको सोल्यूशन देंगे। बाकी आप लेकर आएंगे भी यहाँ पे, तब भी आपको प्रॉपर आफ्टर सेल सर्विस में गाइड किया जाएगा। बाकी हमें पूरा दिन बहुत अच्छा लगा, और हमें जो चाहिए था एक्चुअल में, जिस बजट में चाहिए था, हम लेके जा रहे हैं। और वन ऑफ द बेस्ट मशीन हम लोग आज लेके जा रहे हैं। ओवरऑल एक्सपीरियंस आपको वीडियो में मिलेगा। थैंक यू।